इंड्यूस्ड कफ, जिसे हम फंक्शनल कफ भी कहते हैं या फिर साइकोजेनिक कफ भी कहते हैं। यानी दोस्तों ये एक ऐसी खांसी होती है जो कि हमारे जहनी दबाव के साथ अटैच होती है। यानी दोस्तों इसको हम जहनी दबाव से होने वाली कफ भी कहते हैं, या ऐसी खांसी जो कि अगर कोई इंसान बहुत ज्यादा स्ट्रेस लेता है या बहुत ज्यादा परेशान होता है और इसके साथ उसको एक कफ का सिम्टम देखने को मिलता है। तो इस वीडियो में मैं आपको इस डिजीज के बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन देता हूँ। इन दोस्तों ये ऐसी कफ होती है जिसमें जहनी दबाव, घबराहट या फिर परेशानी या फिर एंजाइटी के साथ ये कफ जो है ना वो स्टार्ट होती है, और या दोस्तों ऐसी सिचुएशन में ये कफ जो है ना वो ज्यादा हो जाती है। इन दोस्तों इसमें जो लंग्स होते हैं उसमें किसी किस्म का कोई इन्फेक्शन नहीं होता, या इसमें किसी कोई भी संगीन डिजीज जो है ना वो नहीं होती। दरअसल ये जो कफ होती है ये माइंड के साथ अटैच होती है। जब इंसान बहुत ज्यादा परेशान होता है, जब बहुत ज्यादा पैनिक में जाता है, तो उसकी वजह से ये कफ जो है ना वो पेशेंट को देखने को मिलती है। इन दोस्तों ये असल में ये जो डिजीज होती है इसमें साबी निजाम होता है, उस साबी निजाम की हसासियत की वजह से दोस्तों जो नेक वाला रीजन होता है उसमें एक हसासियत जो है ना वो देखने को मिलती है, और उसकी वजह से पेशेंट को एक नेक वाले रीजन पे एक इरिटेशन का सिम्टम जो है ना वो देखने को मिलता है, और इसके साथ ही गले में एक हल्की सी जलन जो है ना वो होती है, और इसके साथ पेशेंट को एक कफ जो है ना वो देखने को मिलती है। दोस्तों ये जो कफ होती है ये खास तौर पे दिन के टाइम जो है ना वो ज्यादा होती है, और उसके साथ ही जब किसी इंसान को टेंशन हो, कोई परेशानी हो, उसमें ज्यादा जो है ना वो देखने को मिलती है। दोस्तों जो सोते वक्त ये खांसी जो है ना वो कम हो जाती है या खत्म हो जाती है, तो इस कंडीशन को हम स्ट्रेस इंड्यूस्ड कफ कहते हैं। सबसे पहली मोस्ट इंपोर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है वो है लैक्सिस। दोस्तों लैक्सिस ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब किसी इंसान को खाना खाते वक्त, बात करते वक्त जो है ना कफ का सिम्टम देखने को मिलता हो, तो ऐसे केस में पेशेंट को जो लैक्सिस होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है वो है ब्रायोनिया। दोस्तों ब्रायोनिया ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब किसी इंसान को गर्म मकान में दाखिल होते वक्त जो है ना कफ का सिम्टम देखने को मिलता हो, तो ऐसे